तो सल्लू भाई और अल्लू भाई को कंपटीशन देने के लिए गुज्जर के लौंडे भी मार्केट में उतर चुके हैं। अगर क्यों गुज्जर अभी सड़ा हुआ मच्छर लग रहा है, ऐसा लग रहा है जैसे 5 दिन का प्रेशर एक साथ आया हो। तो तू आ गई है, लौट आई तू गुज्जर का सर्वनाश करने। भाई अगर गलती से ये वीडियो तेरे पापा के पास चली गई ना तो खड़े खड़े तेरा सर्वनाश हो जाएगा। क्या कहा तूने? लौंडिया जिंदा है? हाँ हाँ गुजरा, रूपा जिंदा है। इसका टकला देख के तो वैसे ही कोई मर जाएगा। मुझे तो लगता है इसके दूध के दांत भी नहीं टूटे होंगे। बेटा पहले अपनी माँ से पिछवाड़ा धुलवाना बंद करो, उसके बाद करना ये गुज्जर के साथ लौंडिया बाजी।